आज सुबह जब मैं सो के उठा तो मैंने एक सपना देखा कि मेरे घर के बाहर एक सुपर बाइक खड़ी है। चलो देखते हैं कि मेरा ये सपना सच है या झूठ। और जब मैं घर के बाहर निकल के देखता हूँ तो मेरे साइकिल के सिवा वहाँ पे कोई सुपर बाइक नहीं होती है। और सारे मिडिल क्लास लड़के का एक सपना होता है कि उसके पास भी एक सुपर बाइक हो। आप लोगों को थैंक यू सो मच मेरे यूट्यूब चैनल पे 500 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवाने के लिए। और अभी टाइम है मैक्स को बाहर घुमाने का। और जब मैं मैक्स को बाहर घुमाने के लिए लेके जाता हूँ तो बारिश होने लगती है। तो अब तो कुछ कर भी नहीं सकते हैं बारिश में। तो फिर अब मैंने चाय बनाया और चाय पी के सोने चला गया। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।